जय माँ भगवती। वेलकम टू बैक माई चैनल कविता लोखा। हम आ रखे हैं मार्केट में दूध लेने और थोड़ा बहुत सामान लेने। चल बाद में चलो हम जा रहे हैं सीधा शॉप के घर में और कैमरा ऑन करने गिर जाती मैं हमेशा और बोलती रहती हूँ और कैप्चर वो पता नहीं है। और ये आगे तक पहुँच गए मार्केट में, बस जरा स्लीपर्स की शॉप को ढूंढ रहे हैं। अगर बड़ा लोगे इसको जगह बनानी पड़ेगी, ये लोगे तो जगह नहीं। एक बार दिखा दो, बड़ा दिखाओ, इससे बड़ा करोगे तो छोटा चाहिए आपको। ये हाँ 120 तो चप्पल ले ली थी हमने। मैं भी डाल दूँगी बेचने का पड़ा तो मैं फिर ये घूम रहे हैं हम। थोड़ा इधर शॉपिंग के लिए गए थे मगर सामान तो ज़्यादा पसंद नहीं आया। मोस्टली हमने था ही बस देखा और फिर देख के ही निकल गए। लिया कुछ नहीं हमने यहाँ से। फिर मैंने बैगन ले लिए घर के लिए, आधा किलो बैगन छाट रही हूँ मैं और बैगन लिया। फिर उसके बाद आगे की तरफ चल दिए। सुबह क्यों निकलेंगे अपने घर जा रहे 3 बजे उठेंगे 4 बजे चलेंगे अपना तो तरह से बोल दिया। फिर थोड़ा पार्लर में काम था वो किया और पार्लर में एक तोता भी था, सामने तो नहीं है वो थोड़ा बैक साइड था तो उसकी आवाज़ सुन सकते हैं आप अगर आ रही होगी तो। फिर तकरीबन सामान ले ही लिया था। अब आगे जा रहे हैं, सीधा घर की तरफ निकल रहे हैं। फिर ये सुनार के पास गए थे, थोड़ा काम था, कुछ काम बन नहीं पाया लेकिन गए थे फिर भी। तो वीडियो को एंड करते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।